हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और वीडियो में। तो मैंने अभी रिसेंटली रोज़ियर फूड से देसी घी ऑर्डर किया था। तो वैसे तो हम लोग घर पे ही बनाते हैं, बट मैंने गौरव भाई की काफ़ी सारी वीडियोस देखी थी और मुझे लगा कि शायद काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। तो मैंने अमेज़ोन पे जा कर के, क्योंकि अमेज़ोन पे डिस्काउंट मिल रहा था तो, और नेक्स्ट डिलीवरी थी, तो मैंने अमेज़ोन पे जा कर के ऑर्डर किया। तो आप जैसा देख सकते हैं क्या प्राइस पड़ा था मेरे को, और मैंने ऑर्डर किया हुआ था। तो आज शाम को ये आया है। आते ही खैर घर वालों ने इसको यूज़ कर लिया। और अगर आप देखोगे तो जो बॉक्स है उसकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है। ठीक है, मतलब काफ़ी अच्छे से पैक किया गया है। और उसमें अगर आप पैकेजिंग के बाद हम बॉक्स को देखें तो बॉक्स में हमें ज़्यादा कुछ मिलता नहीं है। सीधा एक फॉर्म है जो कि फिट हो रखा है अपने घी का जो कंटेनर है, विच इज़ ग्लास जार, तो उसके अकॉर्डिंगली बिल्कुल फिट है। तो अगर इधर उधर बॉक्स होता भी है तो ब्रेकिंग चांस बहुत कम होते हैं। पैकेजिंग काफ़ी अच्छी थी। और जैसे हमने इसको निकाला उसके बाद हमें जो उसका टेक्सचर था वो काफ़ी, एक तो येलोइश था, ठीक है, जो कि नॉर्मली घी में, मतलब जो अगर आप घर पे बना रहे हो तो आपको पता लगेगा कि हाँ होता है उसके अंदर। और जो स्मेल थी वो भी काफ़ी ठीक थी। काफ़ी ठीक लगा मेरे को खाने में, क्योंकि हम घर का ही बना के खाते हैं तो काफ़ी फैमिलियर था। बाकी देखते हैं कैसा आगे रिस्पॉन्स रहता है इसका। तो मेरे को तो काफ़ी अच्छा लगा। बाकी इसका आगे फीडबैक अगर कुछ भी होगा तो मैं इस वीडियो में अपडेट कर दूंगा। बाकी आप पैकेजिंग देख सकते हैं, पैकेजिंग काफ़ी अच्छी थी। घी का टेक्सचर बहुत अच्छा है, बिल्कुल दानेदार घी है। और आई होप आपको देख करके, अगर आपको लेना है आप अमेज़ोन से और उनकी वेबसाइट से जाकर ले सकते हैं। ये कोई प्रमोशन वाली वीडियो नहीं है, मेरे को अच्छा लगा कि, इसलिए मैं जस्ट अपलोड कर रहा हूँ, ताकि आप लोगों को अगर लेना है प्योर घी तो आप जा कर के ले सकते हैं। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।